तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं अपने अनबॉक्सिंग वीडियो पे। दोस्तों आज से जो हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे, जो इसमें प्रोडक्ट आया है, जो चाकू है, आज के वीडियो में हम लोग इसी चाकू सब जितनी भी हमारी वीडियो अनबॉक्सिंग वीडियो आएगी इसी से अनबॉक्सिंग करेंगे। जो चाकू आया है, हमने अनबॉक्सिंग के लिए हमने चाकू मंगाया है। तो देख लीजिए दोस्तों, इस प्रकार से हमारा जो चाकू मिलेगा। देख दोस्तों, यहाँ पे टोटल प्राइस भी यहाँ लिखा हुआ है और देख लीजिए यहाँ पे ऊपर हमारा जो COD है उसको भी आप देख सकते हैं आप वहाँ पे। और यहाँ से देख लीजिए, यहाँ से जहाँ चला रिटर्न एड्रेस सब कुछ है, यहाँ देख लीजिए इस प्रकार से मिलेगा। और मैं यहाँ से फाड़ लेता हूँ मैं पट्टी से, क्योंकि मैं एक ही आर्ट से मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं जल्दी से मैं इसको फाड़ लेता हूँ। इसके बाद जितनी भी हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो आएगी, जो इसमें चाकू आया है, हम लोग इसी चाकू से अनबॉक्सिंग करेंगे। जितनी भी हमारी अनबॉक्सिंग आने वाली है बहुत जल्द बहुत से अनबॉक्सिंग आएंगी। और दोस्तों ये बहुत अच्छा तरह का चाकू होगा, देखते हैं किस प्रकार से क्वालिटी इसकी मिलती है। मैं जल्दी से इसको फाड़ कर बाहर निकाल लेता हूँ। तो तब तक मैं वीडियो को कट कर फिर इसको मैं फाड़। तो दोस्तों आप लोग इसको फाड़ लेंगे, तो इस प्रकार फाड़ने के बाद फिर इसके अंदर भी एक बॉक्स है। देख लीजिए दोस्तों, इसके अंदर भी एक बॉक्स मिलता है। तो हम लोग इसको भी मैं फाड़ लेता हूँ। ये डबल पन्नी के साथ आया है, जो दूसरी पन्नी है हम लोग इसको भी फाड़ कर निकाल लेते हैं। इस प्रकार से मिलेगा। तो मैं अपने एड्रेस को भी हमने हाइड कर दिया है। फिर यहाँ देख लीजिए, इसको मैं फाड़ कर फिर मैं इसको भी बाहर निकाल कर, इसके अंदर भी हमारा जो लग रहा है इसके अंदर चाकू है, हम उसको भी बाहर निकाल कर फिर देखते हैं वो किस प्रकार से मिलेगा। तो मैं इसको जल्दी से मैं फाड़ लेता हूँ। तब इसको फाड़ने तक मैं वीडियो कट करता हूँ, क्योंकि हमारे पास अभी ट्राइपॉड से मैं नई वीडियो बना रहा हूँ, हाथ से वीडियो बना रहा हूँ। अब जितनी वीडियो आएगी इससे मैं अब ट्राइपॉड लगाऊंगा। इसमें 4 चाकू है, फिर जिस प्रकार से सब कुछ मिलता है। जो दोस्तों इसमें हमें बताना कि आपको कौन सा चाकू सबसे अच्छा लगता है। जब दोस्तों इस प्रकार से इसकी बैग में लिखा गया है, उसकी प्राइस भी देख लीजिए, यहाँ पे सब कुछ मैं दिखा देता हूँ। और इसमें जो चाकू मेरा है, जो सबसे मुझे अच्छा लगा है चाकू, वही मैं आपको दिखा देता हूँ खोल कर निकाल कर, कौन सा सबसे अच्छा चाकू है जो कि मुझे अच्छा लगा है। मैं उसी को देख कर मैंने बाय किया हूँ। देख दोस्तों, इस प्रकार से सब चाकू मिलेंगे, तब इसको मैं जल्दी से मैं बाहर कर लेता हूँ सारे चाकू को। फिर देखता हूँ ये किस प्रकार से मिलता है। और आप वीडियो को लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन कर देना। मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताना कैसा लगा हमारा वीडियो, और आपको किस टॉपिक वीडियो देखना पसंद है, और टॉपिक भी मुझे नीचे कमेंट में जरूर से बता देना। तो दोस्तों देख लीजिए, इस प्रकार से हमने फाड़ा। देख लीजिए ये जो चाकू है, आज से हम लोग इसी चाकू से अनबॉक्सिंग करें। जितनी भी हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो आएगी इसी चाकू से आएगी। देख लीजिए किस प्रकार से चाकू मिलता है, और आपको बताना कि आपको भी ये चाकू कैसा लगा। देख लीजिए इस प्रकार से चाकू मिलेगा। यहाँ से ये बहुत अच्छी तरह से मुझे चाकू लग रहा है। आपसे जितनी अनबॉक्सिंग आई मैं इसी से। दोस्तों आपको भी इस चाकू को बाय करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ सिम ऐप का, जाकर वहाँ सिम को डाउनलोड कर लेना। आपको डायरेक्ट 100 रुपये मिल जाएगा।